कहानी की शुरुआत रोबोट नाम की एक स्पैरो से होती है। वह आज बहुत जल्दी में अपना खाना ढूंढ रही थी, क्योंकि आज उसके अंडे से उसका बेटा बाहर आने वाला था और वह जल्दी से खाना लेकर अपना घर जाना चाहती थी। वह एक लड़की से उसका कुकीज छीनकर भागने लगती है और जल्दी से अपने घोंसले तक पहुंचती है और अपने बेटे रिजल्ट को अंडे से निकलने का इंतजार करती है कि तभी वहाँ एक बड़ी सी कैट उन पर हमला कर देती है। रोबोट और उसका हस्बैंड उस कैट से लड़ते हैं। वहीं कुछ दूर पे अरोरा नाम की एक बगुला मछलियाँ पकड़ रही थी, तभी उसे उस कैट की आवाज सुनाई देती है। वह भागकर वहाँ तुरंत पहुँचती है। वह देखती है कि वहाँ कोई नहीं है, तभी एक पत्ते के नीचे से वह अंडा फूटता है और उससे रिजल्ट बाहर निकलता है। अरोरा उससे पूछती है कि तुम्हारा पेरेंट्स कहाँ है, पर रिजल्ट उसे ही अपनी मॉम समझने लगता है। अरोरा देखती है कि इसका देखभाल करने के लिए यहाँ कोई नहीं है, इसीलिए वह रिजल्ट को उठाकर अपने साथ अपना घर ले जाती है।